आप यहाँ पर देख सकते हैं ये गुड़ जो है वो पूरा गल चुका है और इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है। अभी ये थोड़ा सा और होगा। इसके बीज जो है वो बिल्कुल अलग हो चुका है। ये देखिए सारे बीज अलग हो जाएंगे। ये जो ये बहुत ही क्योंकि बहुत ही मतलब अच्छा होगा जिनकी भी खांसी होगी जो बहुत दिनों। देखिए यहाँ पे आप बस अब ये होने वाला है 5 मिनट में हो जाएगा। कितना बिल्कुल जो मार्केट का च्यवनप्राश हम लोग खाते हैं च्यवनप्राश वो जो होता है उसमें कितनी सारी चीज़ें डाली होती है जो हमारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। और ये जो है घर का बना हुआ बिल्कुल शुद्ध आंवला का ये भी च्यवनप्राश ही है आंवला का जो बहुत ही ईजी है। हम इसे घर में बना सकते हैं बहुत ही थोड़े टाइम में और जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत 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 ही अच्छा है। बहुत पुरानी खांसी या जो कुछ भी है वो बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगा। ये देखिए देखने में कितना टेस्टी लग रहा है। खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। देखिए अब ये हो चुका है। हाँ पूरा बंद हो चुका है। अब हम लोग फ्लेम को बंद करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फ्रिज वगैरह में नहीं रखना, बस इसे ऐसे ही ठंडा हो जाएगा और इसके बाद जो शीशे का जार होता है उसमें हम इसे रख देंगे। ठीक है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही अच्छा होगा हमारे हेल्थ के लिए, सारी चीज़ों के लिए। ठंडी में इसे खाना बहुत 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 ही अच्छा होगा। ओके बाय। अगर आप लोग को अच्छा लगे ये वीडियो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।